ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो चिंटू बैठा हुआ है और देखो बच्चों चिंटू के पास तो ऑटो रिक्शा, डंपर ट्रक और बच्चों यहाँ पर रेड कलर का ट्रैक्टर खड़ा हुआ है। अरे बच्चों चिंटू का जेसीबी कहाँ पर है? लगता है बच्चों चिंटू का जेसीबी कोई उठाकर ले गया है। अरे चिंटू तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारा जेसीबी लेकर अभी आएंगे। चलो बच्चों, अरे हल्क तुम कहाँ पर हो? हमें चिंटू का जेसीबी को ढूंढ कर लाना है, चिंटू का जेसीबी कोई उठाकर ले गया है। चलो हल्क जल्दी चलो, अपना ट्रैक्टर स्टार्ट करो। चलो बच्चों, अब हम अपना ट्रैक्टर लेकर चलते हैं और चिंटू का जेसीबी ढूंढने चलते हैं। अरे अरे बच्चों रुको रुको, ये देखो ये क्या, यहाँ पर तो बच्चों कितने सारे जंगली जानवर। और ये क्या बच्चों, इन्होंने तो जंगली जानवरों ने इन सारी गाड़ियों को देखो बच्चों कैसे पलटा दिया है। ओ नो, ये देखो बच्चों यहाँ पर तो ये लेपर्ड और ये क्या, ये बदमाश हाथी इस रेड कलर की कार के ऊपर खड़ा है। अरे बच्चों ये देखो इन जंगली जानवरों ने तो यहाँ, अरे ये क्या, इस टाइगर ने तो फाइटर जेट को पलटा दिया है। चलो हल्क जल्दी नीचे उतरो, हमें इन जंगली जानवरों को यहाँ से भगाना होगा वरना इन गाड़ियों को तोड़ देंगे। चलो हल्क, ये देखो बच्चों यहाँ पर तो जंगली जानवर खड़े हैं। चलो बच्चों, अब हम इन जंगली जानवरों को यहाँ से भगाएंगे। ये देखो बच्चों ये भालू यहाँ पर क्या कर रहा है, चलो उसको भगाओ यहाँ से, डिशुम डिशुम। अरे देखो बच्चों यहाँ पर तो एक लेपर्ड भी खड़ा है और ये क्या, ये तो टाइगर खड़ा है यहाँ पर, चलो उसको भी भगाओ, डिशुम डिशुम। देखो बच्चों, चलो इस लेपर्ड को भी यहाँ से भगाते हैं, डिशुम। देखो बच्चों हमने लेपर्ड को यहाँ से उठा के बाहर फेंक दिया है। अरे गेंडे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, चलो यहाँ से, डिशुम डिशुम। ये देखो बच्चों तो बदमाश हाथी भी खड़ा है रेड कलर की कार के ऊपर, चलो यहाँ से, डिशुम। देखो बच्चों हमने हल्क की मदद से इन सभी जंगली जानवरों को यहाँ से भगा दिया है। ये देखो बच्चों, चलो बच्चों अब हम अपनी गाड़ी को सीधा करते हैं। इन्होंने तो यहाँ पर बच्चों इस थार गाड़ी को पलटा दिया है और देखो बच्चों यहाँ पर तो फाइटर जेट भी उल्टा हुआ है। चलो बच्चों हमने सबसे पहले इन गाड़ियों को सीधा करते हैं। देखो बच्चों हमने थार गाड़ी और अपने फाइटर जेट को सीधा कर दिया है। और देखो बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो रेड कलर की कार खड़ी है। चलो बच्चों हम इसको चला कर देखते हैं। अरे वाह, देखो बच्चों हमारी रेड कलर की कार कैसे चल रही है। और देखो बच्चों ये क्या है, ये तो पिंक कलर की रेसिंग कार है। अरे वाह, चलो उसको चला के देखते हैं। अरे वाह देखो बच्चों हमारी पिंक कलर की रेसिंग कार। ये देखो बच्चों ये क्या है, ये तो हमारा फाइटर जेट है, चलो उसको चला के देखते हैं। अरे वाह देखो बच्चों हमारा फाइटर जेट कैसे चल रहा है। ये देखो बच्चों हमारी ये थार गाड़ी, ब्लैक कलर की थार गाड़ी, चलो चलो। अरे बच्चों ये देखो ये क्या है, ये तो हमारी ग्रीन कलर की कार है, चलो इसको भी चला के देखते हैं। अरे वाह देखो बच्चों यहाँ पर हमें कितनी सारी गाड़ियां मिली। चलो बच्चों, अरे हल्क तुम कहाँ पर है, चलो अपना ट्रैक्टर स्टार्ट करो, हमें आगे चलना है। चलो बच्चों अपना ट्रैक्टर लेकर आगे चलते हैं। अरे बच्चों ये देखो ये क्या, यहाँ पर तो ये गुड़िया स्कूटी लेकर जा रही थी, लेकिन ये देखो बच्चों यहाँ पर तो इतने सारे डायनासोर ने गुड़िया को घेर लिया है। अरे ये डायनासोर तो इस गुड़िया को खा जाएंगे। अरे हल्क तुम कहाँ पर हो, जल्दी आओ वरना डायनासोर इस गुड़िया को खा जाएंगे, जल्दी नीचे उतरो, हमें इस गुड़िया को इन डायनासोर से बचाना है। चलो हल्क जल्दी जल्दी चलो। देखो बच्चों यहाँ पर तो कितने सारे डायनासोर ने इस गुड़िया को घेर लिया है। चलो सबसे पहले डायनासोर को यहाँ से भगाते हैं। चलो गंदे डायनासोर तुम यहाँ से चलो, डिशुम। ये देखो बच्चों यहाँ पर तो एक और डायनासोर खड़ा है, चलो उसको भगाते हैं यहाँ से, डिशुम डिशुम। चलो चलो। अरे गंदे डायनासोर तुम सब इस गुड़िया को क्या परेशान करो, चलो यहाँ से, डिशुम डिशुम। ये देखो बच्चों यहाँ पर तो एक और डायनासोर खड़ा है, चलो उसको भगाते हैं यहाँ से, डिशुम। देखो बच्चों हमने इन सभी डायनासोर को यहाँ से भगा दिया है। अरे हल्क तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ। अरे गुड़िया तुम चिंता मत करो, हमने इन सभी डायनासोर को यहाँ से भगा दिया है। चलो अब तुम अपने घर जाओ। देखो बच्चों हमारी गुड़िया स्कूटी पे खड़ी है। चलो बच्चों, चलो गुड़िया तुम अपने घर जाओ, चलो चलो। अरे वाह देखो गुड़िया अपनी स्कूटी पे कैसे जा रही है। चलो बच्चों हमने यहाँ पर हल्क की मदद से इन सभी डायनासोर को भगा दिया है। चलो हल्क अब तुम अपना ट्रैक्टर स्टार्ट करो, हमें आगे जाना है, हमें चिंटू की जेसीबी को ढूंढने जाना है। चलो चलो। अरे रुको बच्चों ये क्या, यहाँ पर तो देखो कितने सारे और डायनासोर बढ़े। अरे ये तो क्या बच्चे, यहाँ पर तो बेबी डायनासोर। ओह नो, ये तो लगता है कि यहाँ पर इस येलो कलर की टोकरी के नीचे कुछ छिपा रखा। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ पर तो हमारे जेसीबी का आगे वाला हिस्सा टूटा पड़ा है।
लगता है बच्चों हमारी जेसीबी यहीं पर है। चलो हल्क सबसे पहले नीचे उतरो और इन डायनासोर को यहाँ से भगा कर देखते हैं, फिर देखेंगे यहाँ पर इस येलो कलर की टोकरी के नीचे क्या छिपा है। चलो सबसे पहले हम इन डायनासोर को यहाँ से भगाते हैं। चलो हल्क, चलो यहाँ पर गंदे डायनासोर यहाँ पर क्या कर रहे हो, चलो यहाँ से। और देखो बच्चों यहाँ पर तो बेबी डायनासोर भी खड़े हैं। चलो इस व्हाइट कलर के डायनासोर को भगाते हैं यहाँ से, डिशुम। अरे बेबी डायनासोर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, चलो यहाँ से तुम भी, चलो डिशुम। ये देखो बच्चों यहाँ पर तो एक और डायनासोर खड़ा है, चलो उसको भगाते हैं। अरे ये देखो बच्चों ये दो बेबी डायनासोर यहाँ पर क्या करे, चलो तुम भी यहाँ से, चलो डिशुम। देखो बच्चों हमने इन सभी डायनासोर को यहाँ से भगा दिया है। चलो हल्क तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ। अब हम इस येलो कलर की टोकरी को उठा के देखते हैं इसके नीचे क्या छुपा रखा है इन डायनासोर ने। ओ नो, ये देखो बच्चों ये तो हमारे चिंटू का जेसीबी है। अरे वाह, देखो बच्चों हमें चिंटू का जेसीबी मिल गया है। और ये देखो इसका आगे वाला हिस्सा इन्होंने तोड़ दिया है। चलो बच्चों अपने जेसीबी का आगे वाला हिस्सा इसमें जोड़ देते हैं। अरे वाह, देखो बच्चों हमें चिंटू की जेसीबी मिल गई। वाह देखो बच्चों ये तो चिंटू की येलो कलर की जेसीबी है, कितनी सुंदर जेसीबी है। बच्चों इन डायनासोर ने जेसीबी के आगे वाला हिस्सा तोड़ दिया था और इसको छुपा रखा था। चलो बच्चों अपनी जेसीबी को चला के देखते हैं। देखो बच्चों, अरे वाह कैसी जेसीबी चल रही है हमारी। अरे वाह देखो बच्चों मजा आ गया। बच्चों यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। चलो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।